بسم الله الرحمن الرحيم واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار لم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين ولما سخط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي عجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون صدق الله العظيم محترم دوستو بزرگو کئی دنوں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ذکر کیا جا رہا ہے حلقے درس میں آپ حضرات کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو واقعہ ذکر فرمایا تھا وہ یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بلایا 40 راتیں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر رکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے تورات عطا فرمائی موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر تشریف لے گئے اپنے بھائی حضرت ہارون کو سمجھا کر گئے کہ قوم کا خیال رکھنا ان کی دیکھ بھال کرنا حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر تشریف لے گئے اور پیچھے سے قوم نے ایک بچھڑا تیار کیا اور اس کی عبادت کرنا شروع کر دی واقعہ پہلے بھی تفصیل سے ذکر کیا جا چکا ہے کہ فرعونیوں سے بنی اسرائیلیوں نے خوشی کے موقع پر سونا وغیرہ لے لیا تھا منگالی کے طور پر ایسا کہ پہلے زمانے بھلے تھے لوگ ایک دوسرے کو منگالی کے طور پر کچھ چیزیں دے دیا کرتے تھے انہوں نے فرعونیوں سے کچھ سونا جو زیورات تھے ان چیزوں کو لیا شادی کے موقع کے لیے یا شادی یا خوشی کے لیے اللہ تعالیٰ نے پھر فرعون کو غرق کر دیا فرعون کو اور اس کے ماننے والوں کو غرق کرنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ماننے والے جب آگے گئے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پہ بلایا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں میں ایک سامری تھا علماء لکھتے ہیں وہ سامری منافق قسم کا آدمی تھا ظاہراً مسلمان تھا حقیقت کے اعتبار سے نفاق اس کے دل میں بھرا ہوا تھا وہ بنی اسرائیلی قوم کو اکٹھا یکجا اور جمع دیکھتے ہوئے اس کو برداشت نہ ہو سکا وہ کوشش کرتا تھا کہ کسی طریقے سے قوم کے اندر پھوٹ پیدا ہو جائے پھر ہوا یوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو کوہ طور پہ تشریف لے گئے اور انہوں نے بنی اسرائیلیوں نے وہ سارا کے سارا سونا جو ہے وہ سامری کو دے دیا کہ ہمارے اس سونے کی حفاظت کر زیورات کی حفاظت کر اس نے اس کا ایک بچھڑا بنایا اور اس کی ساخت اس طریقے سے بنائی کہ درمیان سے ہوا گزرتی تھی تو آواز آنا شروع ہو جاتی تھی ایسا کہ آپ حضرات دیکھتے ہیں کاریگر لوگ یہ بہت چیزیں بنا لیتے ہیں کہ ہوا جب کراس ہو تو آواز جیسے اب باجے وغیرہ
लोगों ने बना लिए हैं कि जब हवास क्रॉस होती है तो उससे आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं। उस सामरी ने इस तरीके से एक बिछड़ा तैयार किया और उसके अंदर कारीगरी ये दिखाई कि जब हवा उसमें से क्रॉस होती थी तो उससे आवाज़ें आना शुरू हो जाती थी। बाज़ उलमा ने तो ये लिखा है और बाज़ उलमा फरमाते हैं कि जिब्रील अलैहिस्सलाम जब तशरीफ़ लाए थे फिरौन को गर्क करने के लिए, तो जहाँ पे उनके घोड़े का कदम पड़ता था वहाँ पे सब्जा हो जाता था। सामरी ने उस मट्टी को उठा लिया और समझा कि ज़रूर इसके अंदर कुछ न कुछ असरात हैं। वो तो मट्टी उस जो बिछड़ा था उसके मुंह के अंदर रखी तो उससे आवाज़ आना शुरू हो गई। बहरहाल कोई भी बात हो, आवाज़ आई। ये बात हमें जो है मिलती है इस वाकिया से। बछड़ा इस तरीके से बनाया गया कि उससे आवाज़ आती थी, चाहे हवा के दाखिल होने से आवाज़ आए या उस मट्टी के रखने से आवाज़ आए, आवाज़ उससे आना शुरू हो गई। तो सामरी ने ऐलान कर दिया और लोगों को जमा किया और ऐलान करने के बाद कहा कि देखो, असल तो तुम्हारा माबूद है ये है। औज़ बिल्लाह, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चुके हुए हैं, उन्हें मालूम नहीं है असल तुम्हारा माबूद ये है। दोस्तों, बाद लोगों के अंदर बयान करने की ऐसी सलाहियत होती है कि चाहे जितना ही मजबूत क्यों इंसान ना हो लेकिन वो अपनी तरफ मायल कर लेते हैं। उस सामरी के अंदर इस तरीके से बड़ी ताकत थी और बोलने का, समझाने का, बयान करने का अंदाज था। कौम ने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम समझाते रहे, उसकी बात को माना नहीं, तो कौम ने उसकी सामरी की बात को माना और उस बिछड़े की पूजा करना शुरू कर दी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वापस तशरीफ़ लाए तो रात की तख्तियाँ हाथ में उठाई हुई थीं। और ये बात भी आप याद रख लें कि उलमा ने लिखा है कि जितनी किताबें नाजिल हुई हैं वो अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम पर दफातन नाजिल हुई हैं एक मरतबा, और कुरान मजीद जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 23 साल के अरसा में थोड़ा थोड़ा करके नाजिल हुआ। आप हज़रात समझते भी हैं और सुनते भी रहते हैं। बहरहाल मूसा अलैहिस्सलाम ने तख्तियों को उठाया हुआ आप तशरीफ़ लाए तो आपको गुस्सा आ गया, क्योंकि नबी को अपनी ज़ात के साथ अगर ज़्यादती हो जाए तो गुस्सा नहीं आता। जब दीन के किसी मसले के अंदर कोई ऊंच नीच हो तो फिर अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा के वाकयात आप सुनते ही रहते हैं। जिन्होंने आपको तकलीफ़ पहुंचाई आपने उनको दरगुजर फरमाया, लेकिन जिसने दीन के मसले के अंदर किसी बात को नुकसान पहुंचाया या अकायद के अंदर या आमाल के अंदर किसी ने कोई बुरी बात की, सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको माफ़ नहीं किया, बल्कि फिर मैदान जिहाद के अंदर तलवार लेकर खुद तशरीफ ले गए और उनको कत्ल किया। लेकिन ऐसे तो अपनी ज़ात के हवाले से तो आप क्या है भाई, माफ़ कर दिया करते थे। दीन के मसाइल के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माफ़ नहीं फरमाया करते थे। बहरहाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया और ये होना भी चाहिए। सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रवायत के अंदर फरमाया, मन आता लिल्लाहि व मना लिल्लाहि अहब्बा लिल्लाहि व अबग़ज़ा लिल्लाहि फ़क़द इस्तकमलल ईमान। ईमान के मुकम्मल होने की चार अलामात बयान फरमाई। जो देता है तो अल्लाह के लिए, किसी को नहीं देता तो अल्लाह के लिए, मोहब्बत करता है तो अल्लाह के लिए, किसी से नफरत करता है तो अल्लाह के लिए, चार सिफात पैदा हो जाए फरमाया, उसका ईमान क्या हो गया, कामिल हो गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, अब हज़रत हारून पे गुस्सा हुए और तख्तियों को एक तरफ रखा और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के बालों को पकड़ा और उनको कहा कि आपने कौम को रोका क्यों नहीं। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप देखें, करीब था ये मुझे कत्ल कर देते, मैं तो इनको रोकता रहा लेकिन ये जो हैं मुझे कत्ल करने के करीब आ गए थे, इस वजह से मैंने इनको ज़्यादा वो नहीं किया कि कहीं ऐसा ना हो कि मुझे कत्ल कर दें। ये वाकया अल्लाह ताला ने इन आयात में जिक्र फरमाया है। फिर उनके साथ बना क्या, इन्होंने बिछड़े की पूजा की, वो वाकया भी अगली आयात में आ रहा है। अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, वत्तखज़ा कौमु मूसा मिन बादिही मिन हुलीयिहिम इजलन जसदल लहू ख्वार। बना लिया मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने मूसा के चले जाने के बाद अपने जेवरात से बछड़ा, यानी एक धड़ जिसके लिए गाय की आवाज़ थी, ऐसा बिछड़ा बनाया। गाय की शक्ल थी और आवाज़ें भी कैसी निकलती थी, जैसे गाय रीखती हैं। आप समझते हैं कि गाय जब रीखती है तो उसकी कैसी आवाज़ होती है। अलम यरव अन्नहु ला युकल्लिमुहुम, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, क्या उन्होंने नहीं देखा, बेशक वो जिस्म इनके साथ बात ही नहीं करता, भला यहदीहिम सबीला, और ना इन्हें कोई रास्ता बतलाता है। अजीब लोग हैं, उन्हें समझ लेना चाहिए कि ये माबूद नहीं है, ना तो बात कर रहा है ना इनको कोई रहनुमाई कर रहा है, तो अजीब लोग हैं, उन्होंने माबूद बना लिया। ये ताज्जुब का इजहार है कि ऐसे नहीं करना चाहिए था उन्हें।
اتخذوه وكانوا ظالمين, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اس کو اور بنا لیا اور وہ لوگ بہت زیادہ ظلم کرنے والے تھے, بے ڈنگا کام کرنے والے تھے. مفسرین نے ظالم کا معنی یہاں پہ کیا لکھا ہے, بے ڈنگا, کہ کوئی ڈھنگ کا کام نہیں کیا, کوئی طریقے کا کام نہیں کیا, بلکہ بے طریقے کا کام انہوں نے کیا. فلما سکت فی ایدیہم, جب سکوت کیا گیا ان کے ہاتھوں میں, فرعو انہم قد ضلوا, اور وہ سمجھ گئے کہ وہ غلطی کر چکے, قالوا لئن لم یرحمنا, وہ کہنے لگے کہ اگر ہم پر رحم نہ کیا ہمارے رب نے, فیغفر لنا, اور ہمیں نہ بخشا, لنکونن من الخاسرین, البتہ ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. اب یہاں پہ ایک بات علماء نے یہ لکھی ہے کہ پہلی امتوں کے اندر اگر کوئی آدمی مرتد ہو جایا کرتا تو اس کی سزا ایک ہی تھی, وہ قتل کرنا تھا. جب کوئی اپنے دین سے پھر جاتا اس کو قتل کیا جاتا, یہ اس کی معافی تھی, اس کے علاوہ کوئی معافی نہیں تھی. سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے نرمی فرمائی اور نرم احکامات کو نازل فرمایا, فرمایا جو اپنے دین سے پھر جائے, علماء نے لکھا ہے 3 دن تک اس کو مہلت دی جائے, 3 دن کے اندر وہ توبہ کرے اور اپنے شکوک و شبہات کو دور کرے. 3 دن کے اندر اگر وہ توبہ اور رجوع نہیں کرتا پھر اس کو قتل کرنا ہے. یعنی شریعت محمدیہ کے اندر 3 دن کے لیے اس کو کیا ہے بھائی, مہلت دی جائے گی. پہلی امتوں کے اندر یہ مہلت والا مسئلہ نہیں تھا, جو دین سے بدل جاتا اس کو فوراً قتل کر دیا جاتا. دوستو احکامات شریعت کے بڑے سخت ہیں لیکن ہم اس بات سے بہت زیادہ غافل ہیں. شیخ الحدیث حضرت مولانا سرفراز خان صاحب صفدر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں یہ بات لکھی ہے کہ دین کے کسی مسئلے کا مذاق اڑا دینا یہ بھی کفر کے اندر انسان کو داخل کر دیتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ عمل نہ کیا جائے, یہ الگ بات ہے, لیکن دین کے مسئلے کا مذاق اڑانا, پھر 2-4 مثالیں حضرت نے اپنی تفسیر میں لکھی ہیں. مثلا ایک مثال یہ بیان فرمائی کہ اگر ایک آدمی کسی دوسرے کو کہے بھائی نماز پڑھ, آگے سے وہ کہہ دے کہ نماز میں کیا رکھا ہے, یہ کلمہ کفریہ ہے. اسی طرح ایک آدمی کسی کو کہہ دے بھائی روزہ رکھ, وہ کہے روزوں میں کیا رکھا ہے, کسی کو کہہ دیا جائے داڑھی رکھ, آگے سے وہ کہتا ہے داڑھی میں کیا رکھا ہے. اس قسم کے الفاظ ہیں جن کی وجہ سے انسان کا ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے. بہرحال اللہ رب العزت نے فرمایا ولما رجع, جب لوٹے وہ موسیٰ علیہ السلام الى قومہ, اپنے قوم کی طرف, غضبان اسیفہ, غصے کے اندر بھرے ہوئے تھے اور افسوس کرتے ہوئے, یعنی غصہ اور کیا ہے بھائی افسوس کرتے ہوئے, قال بئس ما خلفتمونی, فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے بری جانشینی کی تم نے میرے جانے کے بعد. اس کو کہا حضرت ہارون کو, فرمایا عاجل تم امر ربکم, تم نے جلدی کر لی اپنے رب کے حکم سے, تو رب نے حکم دیا تھا صبر کرتے, تم نے بہت زیادہ جلدی کر لی. والق الالواح, موسیٰ علیہ السلام نے تختیوں کو رکھا, وَأَخَذَ بِرَأْسِ أَخِيهِ يَجُرُّهُ إِلَيْهِ, اور پکڑ لیا اپنے بھائی کے سر کو, کھینچتا تھا اپنی جانب. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت ہارون کے سر کے بالوں کو پکڑا اور ان کو اپنی طرف کھینچا. قَالَ ابْنَ أُمَّ إِنَّ الْقَوْمَ اسْتَضْعَفُونِي, حضرت ہارون نے کہا اے میری ماں جائے, یعنی اے میری ماں کے بیٹے, بے شک قوم نے مجھ کو کمزور سمجھا تھا, فَقَادُوا يَقْتُلُونَنِي, اور قریب تھا کہ وہ مجھے قتل ہی کر دیتے. حضرت ہارون نے فرمایا کہ قصور میرا نہیں ہے, قصور قوم کا ہے, میں نے ان کو سمجھایا, میں اکیلا تھا, یہ سارے اکٹھے تھے اور قریب تھا کہ کہیں مجھے قتل نہ کر دے. لا تشمت بی الاعداء, تو خوش نہ کر میری وجہ سے دشمنوں کو, ولا تجعلنی مال قوم الظالمین, اور مجھے ظالم لوگوں کے ساتھ نہ قرار دے, یعنی مجھے اس جرم کے اندر شامل نہ کر, میں نے بڑی کوشش کی ہے. قال رب اغفر لی ولی اخی, جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت ہارون نے پوری حقیقت حال بتائی, موسیٰ علیہ السلام کا غصہ ٹھنڈا ہوا, فرمایا اے میرے رب, اغفر لی ولی اخی, مجھے بخش دے اور میرے بھائی کو بھی بخش دے, وادخلنا فی رحمتی کا, اور داخل کر ہمیں اپنی رحمت میں, فانت ارحم الراحمین, بے شک تو تمام رحم کرنے والوں میں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. اب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے لیے بھی اور اپنے بھائی کے لیے دعا فرمائی. ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب, اب یہاں پہ ان لوگوں کی حالت کا ذکر کیا جا رہا ہے جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد شرک کیا تھا اور کفر کے اندر مبتلا ہوئے تھے. فرمایا بے شک وہ لوگ جنہوں نے بچھڑے کو معبود بنا لیا, سینالهم غضب ان قریب ضرور پہنچے گا انہیں غصہ, من ربهم ان کے رب کی طرف سے, وذلت فی الحیات الدنیا, اور ذلت دنیا کی زندگی میں, وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ, ایسے ہی بدلہ دیا کرتے ہیں ہم جھوٹ گڑنے والوں کو. علماء نے لکھا ہے کہ وہ جو سامری تھا جس نے یہ بچھڑے بنا دیا تھا,
उसको एक किस्म की ख़ारिश लगी, ऐसी बीमार लगी, कोई भी उसके करीब नहीं जाता था। इस तरीके से वो दुनिया में भी जलील ख्वार हुआ और आखिरत के अंदर भी उनके लिए अजाब है। अल्लज़ीन आमिलु सय्यिआति, आगे फरमाया वो लोग जो बुरे काम कर लेते हैं, तुम मताबु मिन बादिहा, फिर बुरे कामों से तौबा कर लेते हैं, आमनु और ईमान ले आते हैं, इन रब्बक मिन बादिहा लगफूरुर रहीम, बेशक तेरा रब इनकी तौबा को तौबा के बाद अलबत्ता बख्शने वाला भी है और रहम करने वाला भी है। यहाँ पे एक कायदा बयान फरमा दिया कि बुरे आमाल करने के बाद जो आदमी तौबा कर लेता है उसकी भी बख्शिश है, और फरमाया ईमान लेकर आ जाता है उसकी भी क्या है, बख्शिश। लेकिन ये बातें पहले भी जिक्र की जा चुकी हैं, चंद गुनाह ऐसे हैं जो तौबा के साथ भी माफ नहीं होते। उनमें से एक गुनाह ये है कि जो अल्लाह ने इंसान के जिम्मे फराइज लगाए हैं उनको अदा करना जरूरी है। मिसाल के तौर पे एक आदमी की नमाज रह गई, उसने नमाज नहीं पढ़ी, जब तक वो नमाज की कजा नहीं करेगा उस वक्त तक तौबा कबूल नहीं होगी। आदमी रात को सारी रात रोता रहे कि या अल्लाह मेरी जो नमाजें छूटी हैं उनको माफ़ फरमा दे, नहीं माफ़ होंगी, उनकी कजा करना क्या है भाई, ज़रूरी है। एक आदमी के जिम्मे रोजे थे, अल्लाह ताला ने रोज़ों को फ़र्ज लगाया है, अब फ़र्ज किया है, अब वो आदमी माफ़ी मांगता रहे कि या अल्लाह जो मेरे पिछले रोजे रह गए हैं उनको माफ़ कर दे, फरमाया माफ़ नहीं होंगे जब तक कि रोज़ों की कजा नहीं होगी। नंबर दो, मतलब कहने का ये है जो फराइज इंसान की जिम्मा है उन फराइज को कजा करने के बाद माफी मांगेंगे तो तौबा कबूल होगी, अगर उनको कजा नहीं किए फिर वो तौबा के साथ फराइज माफ नहीं होते। ज़कात है, हज है, दीगर मसाइल हैं, इन चीज़ों को हमें समझना चाहिए, अपनी जिंदगियों का हिसाब लगा के नमाजों को कजा करनी चाहिए। ये बात याद रखें, मसलन एक आदमी की 30 साल जिंदगी है, 15 साल का वो जवान होता है, 15 साल जिंदगी का अंदाजा लगाए 15 सालों के अंदर मेरी कितनी नमाजें कजा हुई हैं, फिर उस तरीके से तरतीब से कजा करनी है। ये नहीं है कि कजा पे शुरू हो जाए और नियत ही ना करे, ऐसे भी कजा नहीं होगी। हमारे यहाँ नवाफिल पे ज्यादा जोर दिया जाता है, उलमा ने लिखा है कि अगर नवाफिल के बजाय कजा नमाजों को लुटा ले इंसान, यानी नमाजें कजा करता रहे, उसका अजर ज्यादा है, क्योंकि वो जिम्मे में फर्ज है और वो साथ साथ क्या होती रहेंगी भाई, इंसान के जिम्मे से कर्ज उतरता रहेगा। इसी तरीके से फरमाया अगर किसी का कर्ज देना है, किसी का हक खा लिया, किसी की ज़मीन दबा ली, किसी को गाली दे दी, जिसको हम हुकूकुल इबाद कहते हैं, फरमाया जब तक वो साहिब हक माफ़ नहीं करेगा उस वक़्त तक तौबा के साथ वो गुनाह भी माफ़ नहीं होता। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं कि ईमान लाने के बाद और तौबा करने के बाद गुनाह माफ़ हो जाते हैं। ये इस किस्म के गुनाह जो तौबा से माफ़ नहीं होते ये भी अहादीस से साबित हैं। अगर शायद फरमाया वलम्मा सकत आन मूसा गज़ब अखज़ल अलवाहा, जब मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा ठंडा हो गया, अखज़ल अलवाहा, आपने तख्तियों को उठाया, वफी नुस्खतिहा हुदं वरहमा, फरमाया उन तख्तियों के मजामीन के अंदर हिदायत भी थी, रहमत भी थी उन लोगों के लिए, हुम लिरब्बिहिम यरहबून, जो अपने रब से डरते हैं। नसीहत उसी वक्त कबूल होती है जब इंसान नसीहत का तालिब हो, अगर नसीहत का तालिब ना हो फिर नसीहत इंसान आम तौर पे कबूल नहीं करता। तो ये अल्लाह के कुरान से वही लोग नसीहत हासिल करते हैं जिनके दिलों के अंदर ईमान जिंदा है, और जिनके दिलों के अंदर ईमान नहीं होता उनके लिए नसीहत जो है वो आम तौर पे असर अंदाज नहीं हुआ करती। आगे फरमाया वक्त आरा मूसा को महुसबीना रजुलन लिमी कातिना, अब यहाँ पे अलग वाक्य जिक्र किया जा रहा है। मूसा अलैहिस्सलाम क्या है, कोहे तूर से तौरात लेकर तशरीफ लाए और फरमाया कि अल्लाह की तरफ से किताब है, अब वो कहने लगे कि हम कैसे माने अल्लाह की तरफ से किताब है, हम तो उस वक़्त मानेंगे जब अल्लाह ताला हमारे साथ कलाम करेंगे, हमें ले जा, और ले जाने के बाद हम जाएंगे और अल्लाह हमको कह देंगे कि ये मेरी किताब है इसको मान लो, फिर तो हम मानेंगे वगरना हम नहीं मानेंगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम में से 70 आदमियों को चुना, जो 70 सरदार थे उनको क्या किया, मुंतखब फरमाया और उनको कहा कि ठीक है भाई कोहे तूर पे फलां वक्त में जाना है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उन 70 आदमियों को कोहे तूर पे ले गए, जब लेकर गए तो अल्लाह ताला ने कलाम फरमाया बादलों में से, आसमान में से, ये मेरी किताब है इसको कबूल करो। आगे से मूसा अलैहिस्सलाम को कहते हैं कि हमें क्या पता है ये अल्लाह ताला कलाम फरमा रहे हैं या कोई और, हम उस वक़्त मानेंगे जब हम अल्लाह ताला को देख लेंगे। जब उन्होंने ये बदतमीजी की तो अल्लाह ताला ने उनको वहीं पर मार दिया, साई का बिजली आई, कड़क आई, वो सारे के सारे 70 के 70 वहाँ पे मर गए। जब वहाँ पे मरे तो मूसा अलैहिस्सलाम को परेशानी लाहिक हुई, कहने लगे कि या अल्लाह कौम कह देगी कि हमारे आदमियों को जानबूझ के मरवा दिया, या अल्लाह तू कादिर है, इनको बाद में भी मार सकता है, लिहाजा इनको ज़िंदगी दे दे ताकि इस किस्म का इल्ज़ाम मेरे ऊपर ना आए।
अल्लाह ताला ने उनको दोबारा जिंदगी दी, इसी बात का जिक्र यहाँ भी जिक्र किया जा रहा है। इरशाद फरमाया वख्तार मूसा कौमहु सबईना रजुलन लिमीकातिना, मुंतखब किए मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम में से 70 आदमी, लिमीकातिना हमारे मुतय्यन वक़्त के लिए। फलम्मा अखज़तहुमुर रजफतु, जिस वक़्त उनको जलजले ने पकड़ लिया, क़ाल रब्बी लौ शिअ्ता अहलकतहुम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ऐ रब अगर तू चाहता तो हलाक कर देता इन्हें, इन क़ब्लु व इय्याया, इससे पहले और मुझे भी, या अल्लाह अगर तू चाहता तो इससे पहले इनको क्या कर देता, हलाक कर देता। अतुहलिकुना बिमा फ़अला सुफ़हाउ मिन्ना, क्या तू हलाक करता है हमें इस काम की वजह से जो हम में से बेवकूफ़ों ने किया है, या अल्लाह इस कौम के बेवकूफ़ों ने यह काम किया है और तूने इनको हलाक कर दिया, इन हिया इल्ला फितनतु का, ऐ अल्लाह ये वाकिया मेरी फरमाया कि नहीं है ये वाकिया मगर तेरी आजमाइश के लिए, कि अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की आजमाइश के लिए वाकिया फरमाया। ज़िल्लु बिहा मन तशा, अल्लाह ताला इसके जरिए जिसको चाहता है ये गुमराह कर देता है, फतहदी मन तशा और हिदायत देता है जिसको चाहता है। अंत वली यूना फ़ौफ़िर लना वरहमना, हजरत मूसा फरमाने लगे वो हमारा कारसाज है, बस तू हमें बख्श दे, वरहमना हम पर रहम कर, अंत खैरुल गाफिरीन तो बेहतरीन बख्शने वाला है। फ़क्तुब लना फ़ी हाज़िहि दुनिया हसना, लिख दे हमारे लिए इस दुनिया में भलाई, वफ़िल आखिरती और आखिरत में, इन्ना हुदना इलैक, बेशक हम तेरी तरफ, हमने तेरी तरफ रुजू किया। ये किसने फरमाया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने। उलमा ने लिखा है कि यहूदियों को यहूदी क्यों कहा जाता है, एक वजह तो ये है कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटों में से बड़े बेटे का नाम यहूदा था और ये अपनी निस्बत उसकी तरफ किया करते थे, इस वजह से उनको यहूदी कहा जाता है। दूसरी वजह उलमा ने ये आयत मुबारक ली है कि इन्ना हुदना इलैक, उन्होंने कहा था कि या अल्लाह हम तेरी तरफ रुजू करते हैं, क्योंकि हुदना का माना है रुजू करना, इस वजह से उनको क्या कहा जाता है, यहूदी कहा जाता है। फल आजाब उसीबु बिही मन अशा, अल्लाह ताला ने फरमाया मेरा अजाब पहुंचाता हूँ मैं वो अजाब जिसको चाहता हूँ, ये अजाब मेरे इख्तियार में है, मैं जिसको चाहता हूँ अजाब पहुंचा देता हूँ। वरहमती वसीयत कुल्ल शई, और मेरी रहमत हर चीज से वसी है, अल्लाह ताला की रहमत हर चीज से क्या है भाई, वसी है। आज हम अगर जिंदगी गुजार रहे हैं गुनाहों के बावजूद, ये अल्लाह ताला की रहमत का सदका है, अल्लाह की रहमत क्या है भाई, बड़ी वसी है। फसअक्तुबहा लिल्लज़ीना यत्तकूना, फरमाया मैं इस रहमत को जरूर लिखूंगा उन लोगों के लिए जो तकवा इख्तियार करते हैं और ज़कात अदा करते हैं। अब रहमत उतरेगी किस पर, वो लोग जो अल्लाह से डरते हैं, और उन लोगों पर जो ज़कात को क्या करते हैं भाई, अदा करते हैं, उन पर अल्लाह की रहमतों का नजूल होता है। वल्लज़ीन हुम बिआयातिना युमिनून, और उन लोगों पर जो हमारी आयात पर क्या लाते हैं भाई, ईमान लाते हैं। दोस्तों इन वाकियात से हमें सबक हासिल करना चाहिए, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ उनकी कौम ने जो बदतमीजी की, अल्लाह ताला ने उन पर अजाब को नाजिल फरमाया। आज भी हमें हर किस्म की सुन्नत के मिजाक से बचना चाहिए, शरीयत के किसी मसले का मजाक उड़ाना ये इंसान को ईमान से निकाल देता है। हमें अपने ईमानों की फिक्र करनी चाहिए, जब इंसान ईमान से निकल जाता है फिर इसके साथ साथ निकाह वगैरह भी इंसान का टूट जाता है, सारे मसाइल बहुत सख्त हो जाते हैं। जब भी गुफ्तगू करो दीन के मसला के अंदर सोच समझ के करो, कोई किसी किस्म की बात नहीं होनी चाहिए। हजरत इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह काजी कुजात थे, उनका एक वाकया लिखा है कि उनके ज़माने के अंदर इस्लामी हुकूमत थी, चीफ जस्टिस जो थे वह हजरत काजी अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह थे। एक शख्स के सामने कद्दू का तज़किरा किया गया कि कद्दू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा थी और आपको महबूब थी, आगे से उस आदमी ने कद्दू का मजाक उड़ा दिया। मजाक उड़ाया तो काजी की अदालत के अंदर फैसला गया, तो हजरत काजी अबू यूसुफ ने उस पर हुक्म दिया कि ये इंसान ईमान से निकल चुका है, अगर कद्दू पसंद ना हो तो ना इस्तेमाल करो, लेकिन उसका मजाक उड़ाना ये इंसान को ईमान से निकाल देता है। दोस्तों बड़ी बात आज के माशरे में सबसे बड़ी बात ये हो चुकी है कि हम दीन पर अमल भी नहीं करते और साथ साथ दीन पर चलने वालों का मजाक उड़ाते हैं, इस बात से बचना चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि हम ईमान से निकलते जा रहे हों। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक वक़्त ऐसा आएगा कि कुर्बे क़यामत के वक़्त लोग अपनी औरतों से जिना करेंगे, होंगी औरतें लेकिन क्या करेंगे, बदकारियां करेंगे, वो कैसे करेंगे, इसी तरह करेंगे, इस किस्म के अल्फाज निकलेंगे, ज़ाहिरन तो निकाह हुआ है लेकिन इन अल्फाज के साथ वो ईमान से निकल जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। हमें इन बातों को खुद भी समझना है और दूसरे लोगों को भी समझाना है। अल्लाह ताला अमल की तौफीक।
फरमाए। अब दो दिन की छुट्टी होगी जुमेरात और जुमे की, इंशाल्लाह हफ्ते वाले दिन जो आयात आ रही हैं उनका मौजू ये होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सिफात पहली किताबों के अंदर मौजूद थी उन सिफात में इंशाल्लाह जिक्र किया जाएगा। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए।